दोनों जानी के भीगे जवानी। चेक करो कहाँ पे हैं हम लोग अभी। इतना खतरनाक जगह ये झरना है। अभी हमको यहाँ से नीचे उतरना है, वहाँ पे जाना है। बाप रे डर लग रहा है कैसे उतरेंगे। अभी अब कहाँ यहाँ डायरेक्ट पहुँच गए। अभी अब शुरू से देखिए कि क्या क्या हुआ नहीं हुआ। चलिए आपको शुरू से दिखाते हैं सब कुछ। हेलो गाइस, वेलकम बैक। हम लोग अभी आज बहुत दिन के बाद हम लोग ब्लॉग बना रहे हैं। अभी हम लोग आ चुके हैं। दिखाओ रे पर्ची, दिखाओ पूरा नाम। पचभूर झरना। सुनने में थोड़ा अजीब लगता है। पचभूर झरना सकदरी हरनी है। जिसको भी आना आ जाना। यह गाड़ी पार्क है, गाड़ी पार्किंग हम लोग करा लिए। और अभी हम लोग अब धमाल मचाने वाले हैं, उड़ना जा रहे हैं। और आप लोग बने रहिए, देखिए। नाम और चलिए दिखाते हैं आप लोग को। झरना के पास जाते हैं और हम लोग नहाएंगे और आप लोग को दिखाएंगे। वाल्मीकि जहाँ रहेगा वहाँ एक्साइटमेंट आना तय है। और सबसे ऊपर वाला झरना में भी जाना है। हाँ, सबसे ऊपर वाला हर झरना दिखाएंगे। यहाँ पे अभी आपको कुछ नहीं दिखेगा, बस शांति शांति है। चुई जंगल का एक जो पर्टिकुलर आवाज होता है बस वही निकल रहा है। अब देखते हैं वहाँ पे मतलब किस तरह है। नहीं, हम लोग भी पहली बार आए और आप लोग भी नहीं आए इस जगह पे। तो जल्दी आइए, जल्दी आइए, एकदम लुत्फ उठाइए, आप मजा लीजिए। यहाँ गर्मी में ठंडी का मजा लीजिए। जल्दी आइए अपने फैमिली के साथ। जिसका भी अपने साथ फैमिली है उसको फैमिली के लेके आइए। जो इस बार मैरिड किए हैं। हाँ, सिंगल आदमी जाना है, कहे कि हम सब डबल हैं। डबल है हम सब, तब आ रहे हैं यहाँ। जहाँ बाइक लगा है वहाँ से कम 1 किलोमीटर तो पक्का होगा। नहीं बन की 1 किलोमीटर तो होगा पक्का। आप लोगों को 1 किलोमीटर से ज्यादा ही होगा। कितना तो चल लिया, कितना घना जंगल ही है। और देखो जितना हाइट है ना ऊपर, वहाँ जाना पड़ेगा। उतना ऊपर जाना पड़ेगा, ऊपर उसके ऊपर, उसके चोटी पे जाना पड़ेगा। सीन चेक करो गाइस, भाई चोद इतना खतरनाक सीन। यहाँ पे डर लग रहा है कहीं शेर भालू चीता सब नहीं निकल जाए, इतना खतरनाक जंगल है। और अब थोड़ा बहुत आपको पानी का सीन दिखाते हैं। ये छोटकू झरना है, छोटकू झरना। अभी बड़ा के पास हम लोग जाएंगे और वहाँ पे नहाएंगे। कितना ऊपर चढ़ने पर अभी वहाँ चढ़ना पड़ेगा। जितना ऊपर है ना वहाँ चढ़ना पड़ेगा अभी हम लोग को। 2 किलोमीटर लगभग हो गया होगा। देखो कैसे जाना पड़ रहा है हम लोग को। कैसे जा रहे हैं। सचिन भाई ब्लॉग बना रहा है। ये ब्लॉग बना रहा है सचिन भाई। भाई इतना खतरनाक जगह से लेकर जाएगा। नीचे जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, लेकिन जगह ये नहीं रहा है। बहुत ज़्यादा ऊपर है गाइस। इतना घना जंगल सर टूट के ही लग रहा है अमेजोन का जंगल है जैसा खबर लग रहा है। यहाँ पे लगता है अमेजोन का जंगल में आ गए। फाइनली थोड़ा बहुत अब सीन देखने को मिल रहा है। आप चेक करो गाइस, क्या खतरनाक झरना है। अभी और ऊपर जाना पड़ेगा, अभी और ऊपर जाना है हम लोग को। चेक करो कहाँ पे हैं हम लोग अभी। इतना खतरनाक जगह ये झरना है। अभी हमको यहाँ से नीचे उतरना है, वहाँ पे जाना है। बाप रे डर लग रहा है कैसे उतरेंगे। इतना खतरनाक जगह। अभी हम लोग नहाएंगे, बहुत मज़ा आएगा। ये पहाड़ चेक करो कितना ऊपर है। यहाँ से मेरा पैर पिछड़ा, बस डायरेक्ट नीचे गिरेंगे। इसीलिए यहाँ पे ज़्यादा रिकॉर्डिंग नहीं करते गाइस और रख देते हैं। फिलहाल आपको दिखा दिए। इधर भी देख लो, मोबाइल गिर सकता है इसीलिए रख रहे हैं। अब जाते हैं नीचे। पहले हम अभी आपको उधर पीछे दिखाए थे गाइस, जो वहाँ पे भी सब कोई नहा रहा है। और एक ऊपर भी है, बहुत ऊपर, वहाँ पे जाना है। अभी कम से कम 1 किलोमीटर लगभग 1-1.5 किलोमीटर लगभग ऊपर और होगा। तो हम लोग वहीं जा रहे हैं। वहाँ पे लगभग मान लो बहुत कम ही लोग जाता है, लेकिन हम लोग जाएंगे वहाँ पे। अभी आप लोग के लिए हम लोग वहाँ पे भी चढ़ेंगे और वहाँ पे भी दिखाएंगे कितना ज़्यादा पानी है और झरना कितना मस्त है कि नहीं है। चलो वाल्मीकि चलते हैं। अब आइए उधर से चलेगा। वो खतरनाक रास्ता है, लेकिन ये पत्थर पहाड़ वाला है। कुछ और है लेकिन रियलिटी में भाई कुछ और है। यहाँ आने के बाद पता चल रहा है क्या है और ना है। हमको तो डर लग रहा है उतना दूर जाने के लिए। और जो भी आओ अपना रिस्क पे आओ, इतना दूर चढ़ पाएगा। हाँ, वहाँ नीचे नहा सकता है,
लेकिन ऊपर जाने के लिए अपना रिस्क पे जाना। ठीक है, यहाँ दिलेर आया है जो कि आगे जाने की हिम्मत कर रहा है, बड़ा बढ़िया आता अब पता लेकिन रास्ता पता नहीं है कि किधर जाना नहीं जाना है। देखिए अभी पहले पूछना पड़ेगा। बहुत सारा बढ़िया वो भैया चिल्ला चिल्ला के पूछ रहा है कि किधर से रास्ता गया है ऊपर, चलो भाई कैमरामैन किधर से चाह रहा आवाज। चलिए आप ही लोग के पता चला भैया? आइए ना, क्योंकि पहली बार हम लोग आए हैं, हम लोग को लग रहा था क्या है भाई को देखते हैं भैया के साथ साथ तो चलते हैं हम लोग भी गाइस, वरना यहाँ पे किधर खो जाएंगे, किधर रास्ता में चल जाएंगे कुछ पता नहीं। ये अमेज़न टाइप का जंगल हो गया। कितना और चलना पड़ेगा? थोड़ा थोड़ा महसूस हो रहा है कि अब लग रहा है कि मंजिल के पहुंच गए हैं। हाँ पहुँचने वाले हैं। वहाँ पे नहा लेते तो अच्छे रहता, जब से पूरा फटा जा रहा है लेकिन हम लोग रिस्क लिए बिना मानते नहीं है। तीसरा भूल पर पहुंच गए। हाँ तीसरा भूल पे पहुंचने के लिए धन्यवाद। ये तीसरा है। बहुत कष्ट किए हैं, बहुत पैदल यात्रा तय किए, तब तीसरा भूल पर हम लोग पहुंचे। हम लोग डिलीवरी वाला है। ये तीसरा भूल है, हम लोग तीसरा भूल पे पहुंच गए हैं। अभी चौथा भूल और पांचवा भूल। ये कौन नाम है भाई? चौथा भूर, तीसरा भूर। सेल्फी ले रहे मस्त भैया एकदम ना। अब हम लोग चौथा भूर जाने वाले हैं। चौथा हम लोग के साथ भी भैया मिल गया था, हम लोग जा रहे हैं, वरना हम लोग भी अकेला यहाँ पे नहीं आते गाइस, बहुत खतरनाक जगह है। इसलिए भैया बोला कम से कम 10 लड़का रहो तभी यहाँ पे आओ ना भैया। 10 लड़का 15 लड़का रहेगा तब ना। और मेरा सचिन तो बिजी है यहाँ पर लोग शूट करने में, हम इसका थोड़ा पीछे चल रहे हैं। सच में यार देख लो कितना खतरनाक सीन है, कैसे कैसे जाना पड़ रहा है। तीसरा भूल जाके ये कांटा है, अभी चौथा भूल जाना। इसमें टच नहीं करना वाल्मीकि, इसमें कांटा है, इसमें कांटा है, बच क्या। जितना कष्ट उठाएगा भाई उतना मजा पाएगा। ये हम लोग सामने पहुंचे वाला है, बढ़िया जगह पे, बढ़िया जगह आ चुके हैं। देखिए हम लोग मेन झरना के पास आने वाले हैं। अभी हम लोग दिखाने वाले हैं आपको एकदम खास दृश्य, जिसके लिए हम लोग इतना मेहनत की है। आके जा रहे हैं। देखो पहले आप सीन दिखाते हैं। देखिए ये लड़का का गाइस वीडियो, बोतल बांध के गड्ढा में कूद रहा है। ये कौन सी कर रहा है? डूब नहीं रहा। तैर रहा है कि पानी लेके? ये तैरता है, तैर रहा है, एकदम डिब्बा का सहारा तैर रहा है, डूब नहीं रहा है। कम से कम 80 फीट गड्ढा है। आज देखिए इतना छोटा बच्चा 80 फीट गड्ढे में कूद रहे हैं, अपना जान जोखिम पे लेके। उधर लीजिए वीडियो, उधर देखिए जा रहा है वो, देखिए तलाश में, जो कि अपना जान जोखिम में लेके 7 आदमी आए हैं, अपना हिम्मत वो ये अकेला दिखा रहे हैं। नीचे फिर जाएंगे, उधर देखिए मेरे वहाँ हम लोग भी अभी जाएंगे। हो गाइस, जय श्री राम यहाँ पे लिखा हुआ है, तो हम लोगों को कुछ नहीं हो सकता है। श्री राम जी यहाँ पे साथ में है, और हम लोग अभी यहाँ पे नहा रहे हैं। पानी देखो, ये चौथा चल रहा है, 5वां भूल ऊपर है, एक और भूर है ऊपर। बजरंगबली साथ में, हम लोग चौथा तक चला है, कितना ऊपर। इसी के लिए इतना पास हम आए थे, इतना दूर से। और अभी और नीचे जाएंगे, इतना ऊपर है। जोन में गाइस, जोन में। अब हम लोग अभी नीचे जाएंगे। अंदाज चीज के लिए हम लोग यहाँ पे आए थे गाइस। भीगत बरखा के पानी दोनों जानू। देखिए मेरा दोस्त सब अभी झरना के पास है और स्नान कर रहा है, मौज मस्ती कर रहा है। तो देखिए कितना मजा ले रहा है, दोनों झरना के पास चल गया। तो गाइस हम लोग बहुत मस्ती कर चुके हैं, बहुत नहा लिए हम दोनों मिलकर, फुल मजा आया, उतना ही एंजॉय किए। देख लो सीन बहुत खतरनाक था भाई, अपना रिक्स पे ऊपर जाना। अधिकतर लोग यहीं पे ना आता है, लेकिन हम लोग रिक्स लेके 2 और ऊपर गए थे, उतना दूर से आए हम लोग, तो अपना रिक्स पे आना। या अगर आना है सबको तो यहाँ पे नहा लेना, बाकी ऊपर उतना नहीं जाना, बहुत ज़्यादा रिक्स है। तो हम लोग अब चलते हैं गाइस, बहुत ज़्यादा लेट हो गया, मेरा मोबाइल भी